हाय एवरीवन। तो देख सकते हैं मेरा गाड़ी पंचर हुआ है, तो अभी आए हैं टायर दुकान पंचर बनवाने के लिए। तो देख सकते हैं टायर भी खुल चुका है। सो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का टायर खुलता है पंचर बनने के लिए। और इधर एक पेड़ लग रहा है जो कि सही था, अंदर साइड लगा रहे हैं और एक टायर बन रहा है। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का टायर खुलता है। फाइनली गाइस ये देख सकते हैं रिंग निकल चुका है। दोस्तों देख सकते हैं टायर और ट्यूब सब अलग हो चुका है और पंचर भी हो गया बड़ा। तो अभी देख सकते हैं गरम पंचर बनेगा, बड़ा सा होल हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं अब यहाँ पर पूरा घिसाई होगा, घिसा के पतला करना पड़ेगा, उसके बाद पंचर साटेगा। तो देख सकते हैं प्रोसेसिंग चालू है और किस तरह पंचर साटता है अभी दिखाएंगे, तो कंटिन्यू ब्लॉग में बने रहे। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी सिलेक्शन डला रहा है, सिलेक्शन की वजह से यहाँ पंचर साटता है। तो देख सकते हैं लोहा गर्म हो रहा है, उसके बाद गरम पंचर बनेगा। तो प्रोसेसिंग चालू है। तो दोस्तों टायर ज्यादा फटने का कारण में अभी देख सकते हैं इधर गाटर डलाएगा टायर में, और गाटर की ट्यूब अभी काटा जा रहा है और इसमें टायर डालेगा। और उधर लोहा हीटिंग हो रहा है जो कि गरम पंचर बनेगा, उसके लिए देख सकते हैं अभी गाटर कर रहा है, उसके बाद टायर में डलाएगा गाटर। फाइनली गाइस अभी देख सकते हैं लोहा हीट हो चुका है और अभी जा रहा है प्रोसेसिंग चालू होने के लिए। इस तरह होता अभी दिखाएंगे। फिलहाल अभी लोहा गर्म हो चुका है। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का पंचर, गरम पंचर बनता है। कुछ इस तरह बनता है पंचर, गरम पंचर। तो दोस्तों अभी इधर गरम पंचर बन रहा है, तब तक इधर गाटर डलाएगा टायर में कुछ इस तरह। तो देख सकते हैं गाटर का भी डल रहा है। जो कि गाटर डरने का कारण है कि टायर ज्यादा फटा हुआ था, इसके कारण गाटर डाल रहे हैं। तो गाइस देख सकते हैं पंचर सट चुका है, अब टायर में लगेगा। पंचर बन चुका है, अब जाएगा इसमें लगने के लिए। तो देखते हैं किस तरह लगता है टायर। तो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का लगता है, और लगाने के बाद इसको बोलते हैं लंगोटी। इसको लंगोटिया लगाएगा, उसके बाद
ड्राम को लगाएगा। लंगोटी की वजह से थोड़ा सेफ्टी मिलता है ट्यूब को, देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का लगता है लंगोटी। पहले टायर में फिट होता है ट्यूब और लंगोटी, उसके बाद ड्राम फिट होता है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह होता है। तो फाइनली ट्यूब और लंगोटी लग चुका है, तो अभी ड्राम लगेगा। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का फिट हो चुका है। अब वो उस रिंग को लगाएगा इस तरह, जो कि हथौड़ी मदद से लगता है। फाइनली लग चुका है, देख सकते हैं कुछ हवा डलाएगा। कंप्रेसर चालू हो चुका है, क्योंकि टैंकी में हवा नहीं रहेगा तो टायर में डलाएगा कैसे हवा, तो इसके कारण से कंप्रेसर चालू हो चुका है। अभी हवा डालने का प्रोसेसिंग चालू करने जा रहे हैं भैया। पहले वॉल्पिन लगाएंगे, उसके बाद हवा डालेंगे। तो देख सकते कुछ इस प्रकार का वॉल्पिन लगता है। वॉल्पिन लगाने के बाद हवा डालेंगे। तो फाइनली दोस्तों हमारा टायर बन रेडी हो चुका है, हवा सब डाल चुका है, तो जाएंगे फिटिंग करेंगे। तो दोस्तों देख सकते कुछ इस प्रकार का टायर फिट होता है।